सब्जी ऐसी बनाऊंगा कि सब उंगली चाटते रह जाएंगे और देखने वाले देखते रह जाएंगे। अरे वाह, क्या किचन सेट है। तुम्हारा किचन सेट तक कितना सुंदर है। 7 समुंदर पार से जो मंगवाया है। अच्छा, इतनी दूर से मंगवाया है। हाँ, मेरी तो बात ही अलग है। वैसे खाना तो मुझे भी अच्छा बनाना आता है। आता है तो अपना किचन लेके आओ और उसमें बना। पर मेरे पास तो किचन सेट है ही नहीं। तो मैं क्या करूँ, जाओ यहाँ से। मम्मी बोलती है सबके साथ मिलके खेलना चाहिए। तो मम्मी के साथ खेलो ना, मैं तो अपने साथ नहीं खिलाऊंगा। आज क्या मुझे किचन सेट मिलेगा? तो वो तो पूरा वीडियो देख के पता चलेगा। उसके लिए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे टॉय स्टार चैनल को सब्सक्राइब करें। ठीक है, चलो आप वीडियो देखते हैं। मम्मी। अरे ध्यान तो दे लो, मैं क्यों रो रही हूँ? क्यों रो रही हो तुम? रो रही हो तुम? यहाँ आपकी बेटी आंसू से रो रही है और आपको कॉमिक बुक पढ़ना है। पूछ तो लो क्यों रो रही हूँ। मेरी माँ। क्यों रो रही हो बताओ? वो रामा है ना, उसने मुझे अपने खिलौने से नहीं खिलाया। मम्मी किचन के बर्तन दिला दो। किचन के बर्तन चाहिए? हाँ चाहिए। चलो दिलाती हूँ। ये बल्ले बल्ले बल्ले। मिट्टी के बर्तन, चांदी के बर्तन, सोने के बर्तन, जैसा चाहो वैसा बर्तन, आ जाओ लूट लो, सेल है। मम्मी मुझे इसी दुकान से बर्तन दिला दो। भाई साहब ये जो भी कह रही है वो सब पैक कर दो। अंकल ये वाला मटका दिखाना। ये वाला? हाँ। ये लो बेटा। नहीं अच्छा नहीं है। ये वाला देखो बेटा। इतना छोटा बर्तन। तो ये वाला ले लो बेटा। ये बेटा बहुत मजबूत है, ये देखो जितना भी मारो टूटेगा नहीं। तो अपने सर पे मार के दिखाओ। ये लो बेटा। देखा, नहीं फूटा। डोरा ये भी ले ले। हाँ मम्मी ये भी ले लेते हैं। नहीं बेटा, मुझसे बोलो, मैं दिखाऊंगा। अंकल ये पूरा सेट ही दे दो। ये लो बेटा। अंकल ये टी सेट भी दे दो। हाँ ये लो बेटा। 1 मिनट में चेक करती हूँ कोई चीज टूटी हुई तो नहीं है। अरे बेटा कैसी बातें कर रहे हो, हमारा आइटम टूटा हुआ निकलेगा। ये ले डोरा, पैसे दे दे। अच्छा अंकल ये लो आपके पैसे। अरे और तो ना। इतने काफी है अंकल। अरे बेटा बहुत महंगे बर्तन है। ये लो। आजा डोरा, घर चलें। इतना सारा सामान लिया, ऊपर से पॉली बैग भी नहीं दिया। अरे पॉलीथीन बैन है यूपी में। ओ रामा, तू तो 7 समंदर पार से सामान लाया था ना। मैं तो पास की दुकान से इतना बढ़िया सामान लेके आई हूँ। मेरे मिट्टी के बर्तन तो कितने प्यारे हैं। अब तो देख मैं इसमें कैसे चाय बनाती हूँ। ओ गांव वालों, देखो मेरे पास कितना सुंदर किचन सेट है। तो मैं क्या नाचूं? नाच मत, बस तू देखता जा मैं क्या बना रही हूँ। सबसे पहले मैंने डाला पानी, फिर थोड़ी सी चीनी और ये चाय पत्ती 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 पत्ती। ओ नो! हाँ मम्मी, मेरे बर्तन टूट गए। बड़ा इतरा रही थी ना, टूट गए तेरे मिट्टी के बर्तन। तुझसे भी अच्छा किचन सेट लेके आऊंगी मैं, फिर बताती हूँ तुझे। जा पहले लेके तो आ। मम्मी बर्तन टूट गए। मम्मी प्लीज। अच्छा चलो दिलाती हूँ। मिट्टी के बर्तन, स्टील के बर्तन ले लो भाई। अरे क्या हुआ? आपने कहा था मिट्टी के बर्तन टूटेंगे नहीं। ये देखो ये कैसे टूट गया। गंदी बात, आराम से बात करो। ये लो बेटा, सारे बर्तन टूट जाएंगे लेकिन ये नहीं टूटेगा। और क्या चाहिए बेटा? ये कढ़ाई दे दो, ये प्लेट दे दो और ये स्टील का ग्लास। अरे प्लेट तो रह गई। पैसे भी तो रह गए, पैसे तो दो। ये लो पैसे। क्या ये कितने कम? ये जो मिट्टी के बर्तन टूट गए थे उसका नुकसान कौन भरेगा? लाओ प्लेट दो। आओ चले। पता नहीं कहाँ कहाँ से आ जाते हैं। ये देख रामा, कितने चमचमाते हुए स्टील के बर्तन लेके आई हूँ। सबसे सुंदर मेरे बर्तन, सबसे सुंदर मेरे बर्तन। करूँगी मैं इससे कीर्तन। ओ बल्ला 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 बल्ला। अरे क्या कर रही है? अरे छोड़, बल्ले बल्ले बल्ले। मैं तो जा रही हूँ। अरे वाह, इससे तो बहुत ही बढ़िया आवाज निकल रही है। और बजाती हूँ, बल्ले बल्ले बल्ले। ओ सबसे अच्छे मेरे बर्तन, करूँगी मैं इससे कीर्तन। अबे तेरी वजह से मेरा दोस्त बेहोश हो गया है। ला ये सारे बर्तन मुझे दे। ना रहेगी बॉस ना बजेगी बांसुरी। दे इधर दे, इधर दे, ये भी दे मुझे। इधर दे, इधर दे, दे। छोड़ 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 छोड़। चले गए ना तेरे बर्तन। फिर से चले गए मेरे बर्तन सारे। मम्मी मेरे बर्तनों की आवाज से मोहल्ले के कान हिल गए और आपकी इस बेकार से म्यूजिक से पूरी दुनिया हिल गई।
कैसे बर्तन दिलाए आपने? उसकी वजह से लोगों ने मुझे रो दिया। अरे मेरे बेटू को किसने मारा? मम्मी ड्रामे मत करो और इस बार मेरे को और अच्छे बर्तन दिलाओ। चलो फिर नए दिलवाते हैं। ये चलो। ये आपके बर्तन है कि भजन करने वाला सामान? सारे मोहल्ले की सहेलियों को बोल दूंगी इसकी दुकान पर कोई ना आए। जब से आपकी दुकान में आए तब से हमारी जीवन की शांति चली गई है। अरे रुको रुको रुको, तुम्हारे लिए बहुत अच्छा बर्तन लाया हूँ गिफ्ट पैकिंग में। ये लो किचन सेट। अरे वाह, इस किचन सेट पे नजर ना लग जाए। ये लो पैसे। और हाँ, अगर ये थोड़े भी टूट गए, गारंटी है गारंटी, बढ़िया एकदम, लेके जाओ, खुश रहोगे और वापस जरूर मत आना। वाह ये तो कितना सुंदर सेट है। अब बॉक्स खोल के सारा सामान बाहर निकालती हूँ। और कुछ तो नहीं है। अब किचन सेट बनाना स्टार्ट करती हूँ। अरे इसमें तो इंस्ट्रक्शन गाइड है ही नहीं, कहाँ गई? अरे मैं भी ना, इस बॉक्स में तो सब लिखा है, मैं इसी से देख के बना लेती हूँ। तो सबसे पहले लगाने हैं हमें ब्लू पार्ट्स। अरे ये तो सामने ही पड़े हैं। अब लगाएंगे येलो वाला पार्ट। अब जल्दी जल्दी से बाकी के भी पार्ट्स लगा देती हूँ। अपना किचन का सामान रखने के लिए ये लगाया इसका रैक। अब क्या लगेगा इसमें? बॉक्स में देखती हूँ। अच्छा ये वाइट पार्ट लगेगा दोनों साइड में। अब लगाती हूँ मेन चीज, चूल्हा। ओहो अभी तो एक और पैकेट है। इसमें से निकला नल, ये तवा और इसमें से निकला ये कुकर और चाय पीने वाला कप और तीखी मिर्ची, कॉर्न, शिमला मिर्च और ये गाजर और लास्ट में है ये नाइफ और पैन का कवर। अब सब्जी धोने के लिए लगा देती हूँ नल और ये लग गया। और पैन और कुकर रख दिया स्टोव पे। अब मैं करूँगी वेजिटेबल्स को बॉईल और जब तक ये बॉईल हो रहे हैं तब तक मैं वेजिटेबल्स और फ्रूट्स को किचन सेट में सजा देती हूँ। ये रख दिया कप और नाइफ और स्पून भी लगा दिए। सारा काम हो गया। अब लगाती हूँ इसमें स्टिकर। पहले लगाया कप पे, फिर स्टोव पे और ये लगा दिया पैन पे और ये लास्ट में बचा ओवन। देखो मेरे ओवन में ना पिज्जा भी रेडी हो गया और हो गया किचन सेट कंप्लीट। अब दिखाऊंगी रामा को अपना किचन सेट। ओ रामा ये देख, इससे सुंदर सेट तो पूरी दुनिया में ही नहीं है किसी के पास। सही कहा, मेरा तो एकदम फीका पड़ गया इसके सामने। रामा मेरे साथ खेलोगे? मैंने तुम्हें नहीं खिलाया था तो तुम भी मुझे नहीं खिलाओगी ना अपने साथ? नहीं, फिर तुम में और मुझ में क्या फर्क रह जाएगा? सॉरी, आज के बाद मैं ऐसा कभी नहीं करूँगा। दोस्ती में नो सॉरी नो थैंक यू। आज मिलके खेलते हैं। ये आवाज बंद करो, मैं अपनी असली आवाज से कहती हूँ। मेरे को एक आइडिया है, हम दोनों एक काम करते हैं, अपना रेस्टोरेंट खोलते हैं। तो अगर आप चाहते हो हम टॉय स्टार में रेस्टोरेंट की वीडियो बनाएं तो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे टॉय स्टार चैनल को सब्सक्राइब करें। तो हम मिलते हैं आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।